गाड़ी एना ऊपर को हला सर्जरी हो बड़ भाई गड़बड़ लाଗୁଛି गाड़ी भाई तांको गाइस आज मिलन मत पचारुछि कि तळु जाई माने जिम में अछु ना तो तळु जाई एना ब्लॉग बने काई एटी बने हला मिलन जानी कि मो बाथरूम रे बने दी ब्लॉग हला मु लास्ट बाथरूम को छाड़ीनी बाथरूम रे ब्लॉग बने दीछि समझ रहे हो ना हला चल बंद हो जा सिम सिम बंद हो जा सिम सिम बंद हो जा सिम सिम ए मो जादू कर दे तू चिन्नू मते जादूगर में जादू गाइस मो मिलन माउंट आउ तार कैमेरा फिट लगे देछि आज मो मोटो ब्लॉगिंग करबी तो गाइस मो मोटो ब्लॉगिंग देखि आपण आश्चर्य हो जिवे जाओ जाने गाड़ी स्टार्ट बंद गेला भाऊ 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 कैसे लगी लग रहे हैं ना पूरा मोटो ब्लॉगर गाइस आज गोप्रो लगे फर्स्ट टाइम ब्लॉगिंग करछि हला गाइस मु जी मो गाड़ी सर्विसिंग मो गाड़ी पूरा अवस्था है तो मिलन मोर भाई जाइए गाड़ी सर्विसिंग दे दो एना कारण मो जीवार छी बाहर को तो गाड़ी सर्विसिंग भाई दे दवा है भाई कौन खाली डिफेंडर मु सब काली डिफेंडर देखिए आज देखुची व्हाट द प्रॉब्लम भाई भाई व्हाइट डिफेंडर को व्हाइट थार वाह भाई वाह अरे अरे मिलन यार मिलन तो राइडर बाहरला मिलन तो इगो को नहीं है कहां से आते हैं भाई फास्ट रोशन तापर इंडिकेटर दोछन एमती गले एक्सीडेंट हो गया जो कोई हो हट जाओ हम आ रहे हैं यहाँ के राजा हैं उठ जाओ जिम करके आए ट्राइसेप बना के हट जाओ ये क्या है ये क्या कर रहा था रुद्रा बूम चिक चिक बूम बूम अब काली शिशु गंडी कौन आसली आम शिशु गंडी रोड है सेपट वर्षा होता तो पानी पड़ी पानी जाम होता पानी खालटे मैंने कौन खाल बड़ खालटा है मैंने कह ये टांकी स्टार्ट कले एति खंडे खाल हम एति हाइट गोटे खाल हम सहीटा पानी भरिकी सामान रोड वाला देखा रोड साइड अच्छे पूरा रोड लाखिरी है वो लोकटा है साइड गोड़ रखुला है मैंने गाड़ी सिग्नल स्टॉप है सिग्नल स्टॉप है गाड़ी गोड़ रखुला है गोटे बार तो ये दबिना पशिगला है सी जापारे एक्चुअली रोड ना पानी है सी हाँ नर्माल रोडटा तो पानी टे ऊपर पड़े ना कौन से गोड़ एत गोटे खाल बाहर गोड़ तो पशिक दुमकिने पड़गला है पड़ेगा मुझे पचार उठेली सैड भाई मिसी उठेदेली मैंने भाई विश्वास कर हाँ कम हो जानी मैंने एटे गोटे खाली मुझे देखी से तो जीवार अच्छे मत है तो मुझे देखी जगह देखिए कहे केटे गोटे खाल जगह भाई मुंड आसते मैंने सैड खाल मुंड आसते मुंड फाटी मरीज से लोकटा हाँ बाजी जाता गाड़ी अब से ब्रेक मारा कौन कहलु ये हटने रहीगला है से ब्रेक मारे बोली से बुलेट वाला दोसरा बुलेट जान पारानी से पछे लोक अच्छे बोली भाई इंडिकेटर नहीं फोन कथा हो देखुच गवर्नमेंट गाड़ी चलाऊँ मैंने पुणी कुआड़े कुआड़े मिल जाऊँ लाइसेंस से यही जगह लोकटा के स्पीड नहीं जाऊँ ये जस्ट आसने ओढ़ा को सारा कौन कर जाऊँ मिलन पाखु कारण मिलन पाखे किसी तो कम ना जाऊँ मस्ती कराया नहीं जी सर्विस सेंटर एक लगे मस्ती बोर हवा दुजन बसिक बोर हबू है चला मिलन दे कॉल करद कौन कहलु तुम गाड़ी मत घर सुला पलि आई तो जानचु के मैंने मिलन मिलन बैंक आसनी जानचु ना नहीं तू पलि आसलु हम कौन चल गाड़ी बुले कौन बुले जु आम जाऊँ गाड़ी मु गाड़ी सज कर कौटी यही जागमरा पाखे
गाड़ी सजा कर फास्ट तो कहली कम भाई पुणी बता तू कहीं କୋଉଥିରେ ଯିବ ए बाइक रे जो କିଏ କିଏ मिलन मोर ଏ ଗାଡ଼ିରେ ହଁ। ଗୋଟେ ଗାଡ଼ିରେ 2 ଜଣ या ମାନେ 3 ଜଣ ମୁଁ ବି ଯିବି ଭାଇ ମୋତେ ବୋର୍ ଲାଗୁଛି ଭାଇ ଚାଲ तुम कोन कंडीशन ହେଇ ବିଲେ ଭାଇ ହଁ हेलमेट पिंधिबू तो छोट पिला चलियो हला हाँ। 3 जण से तो 3 जण तो ହଁ पंचम पढ़छु ହଁ 10 पिला थिबो 10 वर्ष थिबो क्या था ये कौन था ये गया कहाँ लगता है ट्रेन मिस हो गई इसलिए भाई मिलन भाई तुम चलाओ हम बैठते हैं या को नहीं जाए ट्रैफिक हेलमेट पिन दो दीबू हाँ जा हेलमेट नहीं गया आम ना कहूँ मुझे रखी तू निजे रखी कही रेकर्डिंग कर पठेदेवी ना आसु आउ थे कहली घर कौन कहले ଘରେ କହିଲେ ଶିବା ଭାଇ କହିବୁ ଥଣ୍ଡା ଫଣ୍ଡା ଦେବେନି ପିଇବା ପାଇଁ वाई ମୋତେ ଜ୍ୱର ହେଇଛି ବୋଲି ଜ୍ୱର କେଉଁ ଦିନ ସେଇଦିନ ବର୍ଷା ବୋଲୁଥିଲୁ ରେ ଚଲତା है ଜ୍ୱର ହେଇଗଲା ନା ବୁଲିବାରୁ ହଁ ବା ଗାଡ଼ି ଏଇନା ଉପରକୁ ହେଲା ସର୍ଜରୀ ହବା କ'ଣ କରୁଛୁ ବାଇସପ୍ସ ମାର दुबई बुलिया କୁଆଡ଼େ ଯିବୁ दुबई दुबई देखना ଦୁବାଇ ହଁ ଏଜେନ୍ସିରେ ଇଏ କରି ଦୁବାଇ ଯିବୁ ନା ଓ ଘରେ ରହ ପାଠ ପଢ଼େ କନେକ୍ଟର ଭିତରେ ପଜିଟିଭ୍ ନେଗେଟିଭ୍ ଏବେ ବାହାରୁଛୁ ଓମ୍ ଦେଖୁନ ନା ଦେଖ ଦେଖ ସେଥିପାଇଁ ଛୋଟ ପିଲାଙ୍କୁ ନେଇକି ଆସିବା କଥା ନୁହଁ ଦେଖ ଆସିକି ହେଲମେଟ୍ଟା ବହୁଛି ମୋତେ ଭଲ ଲାଗିଲା ହେଲା फोटो स्टूडियो ତ ଆଗକୁ ଚାଲ ତ ଫଟୋ ଉଠାଇବାକୁ ଯିବେ ନୁହଁ अरे ओम बसुनु हेलमेट काढ़े कौन हेलमेट पिंधि खाइबू ना कौन हेलमेट काढ़े चलो गाइस स्टार्ट करिया गुगुन नहीं मना कले गुगुन तेरे मस्त लगता सेकंड भाई देखी पड़ते भाई भी सोई पड़े तो भाई एसी को कौन लगला बोली सोई पड़े रुटी रुटी भाई एसी को कौन लगे सकाल काम धंदा कर जिम फिम जाइए डिप्रेशन गैस भाई 3 जन गोटे मो गाड़ी को देखुं कौन दोष बाहर मो गाड़ी के जानी 3 जन हसी हसी कथा सुन डर किए जानी कौन कहला डर लगे मत एमती हसी हसी कथा होती से 3 जन लगे मो गाड़ी में कौन जानी कौन सीरीयस मैटर लगुच मो गाड़ी उपर 3 जन मो पूरा गाड़ी को लगे से जान पानी भी जा ना तब देबू है यार छोड़ किसी बोले किसी ना फुटी फाटी जी कौन पाखु गला जना पड़ला नजर कोई पाख वाले जना पता स्विच अच्छी बोली कलर हिकाले ताको चिपुछि हेला देखा छेला तो हाँ टीवी रे आसी बोली टेस्ट लगी ऐसो गाड़ी जने बाहर बाहर को बाहरला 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 बोलौची बोलौची बुझल हाँ हाँ रखी कम्प्लीट हो गला और चल चलो टेस्ट ड्राइव नहीं कैसे पूरा फ्री लगुच तो ରହିଯା ନୂଆ ଅଏଲ୍ ପଡ଼ୁଛି ଏବେ ମାନେ ହାଲକା ତ ମାନେ କ'ଣ କହିଲି ଟଚ୍ ଗୋଟେ गोटे गियर तलू टुक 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 ऊपर अदे गाड़ी चले आसे
देख ठीक अच्छे ना आगे बुलिक भाई गड़बड़ लगुच गाड़ी भाई भाई राइडर भाई हम सत्यम भाई राइडर भाई गाइस मिलन फास्ट राइड नवा मोर माने आगु गाड़ी चले सर्विस आफ्टर सर्विस फास्ट राइड है जदि गाड़ी स्टार्ट थोड़े बंद करदेला ताले मिलन आज पैसा देबे ट्रीटर है कौन कहूँ कह मिलन देखिया जा हो मेरे शेर हेलो गाइस वेलकम टू माय बैक चैनल मेरे को अनसब्सक्राइब कर लो मेरे को सब्सक्राइब कर लो मिलन तो कम चल रहा है तू बड़ ही एज स्कूल टाइम पर